स्वागत है दोस्तों इस इलेक्ट्रिकल गाइड यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं आपके साथ राकेश। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कॉन्टेक्टर से हमिंग साउंड क्यों निकलती है और उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि कॉन्टेक्टर ज़्यादातर इंडस्ट्रियल लाइन में बड़े से बड़ी फैक्ट्रियों में मोटर को ऑन ऑफ करने के लिए या मोटर को स्टार्ट स्टॉप करने के लिए पैनलों में लगे होते हैं। दोस्तों, आज मेरे पास भी एक कॉन्टेक्टर है जिसको मैं ऑन करके दिखाऊंगा कि किस टाइप से उसमें हमिंग की साउंड निकल के आ रही है और कैसे उसको सही करनी है। दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। फ्रेंड, हम इस कॉन्टेक्टर में 220 वोल्ट की सप्लाई देकर दिखाएंगे कि किस टाइप से इस कॉन्टेक्टर में हमिंग की साउंड निकल के आ रही है, ताकि आपके पास इस टाइप से कॉन्टेक्टर हो तो आप इसे खुद से सही कर लें। फ्रेंड, देख पा रहे हैं काफ़ी ज़्यादा इसमें से साउंड निकल के आ रही है और इसी को आज हम सही करेंगे। फ्रेंड, सबसे पहले इस कॉन्टेक्टर को हम ऊपर से खोल लेंगे और खोल के आपको अंदर से दिखाएंगे इसके अंदर जो मूविंग आयरन कोर और स्टैटिक आयरन कोर जो लगी है उसमें क्यों इतनी हमिंग की साउंड निकल के आ रही है। फ्रेंड, कॉन्टेक्टर को डिसेंबल करते वक्त कॉन्टेक्टर को सावधानीपूर्वक डिसेंबल करें ताकि कॉन्टेक्टर के किसी भी पार्ट डैमेज ना हो जाए। आपको आराम से धीरे धीरे करके एक एक करके खोल लेनी है। फ्रेंड, आप देख पा रहे हैं हम यहाँ कॉन्टेक्टर को पूरी तरीके से डिसेंबल कर दिया है और आप यहाँ देख पा रहे हैं यहाँ पे स्टैटिक आयरन कोर पे और मूविंग आयरन कोर पे जंग लग चुकी है, जिसके वजह से स्टैटिक आयरन कोर और मूविंग आयरन कोर आपस में कॉन्टेक्ट नहीं बना पा रही है। फ्रेंड, इसको क्लीन करने के लिए आप रेगमार पेपर का यूज़ कर सकते हैं। रेगमार पेपर इस टाइप से इजीली आपको मार्केट में मिल जाएंगे। इसको क्लीन करने के लिए आप पेट्रोल को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पेट्रोल को आप कॉटन कपड़े में लेके उसको इजीली आप क्लीन कर सकते हैं। ध्यान रखें दोस्तों, इसको क्लीन करने के लिए आप पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। पानी को इस्तेमाल करने से इसमें दोबारा से जंग लग सकती है और आर्मेचर कॉइल आपका शॉर्ट भी हो सकता है। फ्रेंड, आप देख पा रहे हैं हमने इसे रेगमार पेपर के द्वारा बिल्कुल इसको क्लीन कर दिया है। अब इस कॉन्टेक्टर को असेंबल करके और इसमें 220 वोल्ट एसी की सप्लाई देकर चेक करेंगे कि ये कॉन्टेक्टर सही हुई कि नहीं हुई। फ्रेंड, आप देख पा रहे हैं कॉन्टेक्टर को होल्ड करने के बाद कॉन्टेक्टर से बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आ रही है। फ्रेंड, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।